Assalamu alaikum, welcome to my channel with Tree and मम्मी। सो टुडे वी केम विथ वेरी इंटरेस्टिंग रेसिपी। आपको सबको पता है कि वेदर चेंज हो रहा है, सो आई थॉट कि आप सबसे भी शेयर कर लें कुछ देसी टोटकास, होम रेमेडीज़, सो ताकि ठंड से कैसे बचा जाए। वरना जी ठंड में ना ऐसे जी हम बैठे होते हैं बस बिल्कुल बंद के, और ऑब्वियसली बच्चे तो ऐसे बैठते नहीं हैं, बड़ी मुश्किलों से काबू आते हैं ये बच्चे। इसलिए कुछ टोटका ऐसे जो ताकि बच्चे गर्म रहें, बच्चों की बॉडी हीट अप रहे और बच्चों को ठंड ना लगे। इसके लिए जी हम क्या ले रहे हैं, अजवाइन ले रहे हैं। कुछ टोटकास मैं आपको बताऊंगी क्योंकि अभी मैं कुछ अपने किचन में प्रिपेयर कर रही थी, सो थोड़ा आपकी वीडियो भी बना लो और आपके साथ शेयर भी कर लो। मैं क्या कर रही हूँ जी, अजवाइन को रोस्ट कर रही हूँ। अजवाइन बहुत अच्छी होती है, बहुत बेस्ट होती है बच्चों के लिए, क्योंकि ये गर्म होती है, सो इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। अजवाइन को आपने क्या करना है, रोस्ट करना है अच्छे से। और जो है ना, आप क्या कर सकते हैं, इस अजवाइन का ऑयल भी बना सकते हैं। अजवाइन लें और थोड़े से लहसुन लें। लहसुन कोशिश करें कि देसी लहसुन हो। देसी लहसुन अगर आप ले लें तो उसके क्या करें, कुछ जवे ले लें और मस्टर्ड ऑयल में उसको पका लें। जब आपको लगे कि जवे थोड़े से ब्लैक हो रहे हैं, अजवाइन भी हो रही है, आप उस ऑयल को निकाल लें और उसको स्ट्रेन कर लें, ऑयल रख लें। ये ऑयल बच्चों की चेस्ट पे और बैक पे आप रात को सोने से पहले अल्टरनेट डेज़ में लगा लें। एक दिन लगाया, एक दिन ना लगाएं कभी, वरना वीक में 2 मरतबा तो कोशिश करें कि लगा लें। इससे बच्चों को ठंड बिल्कुल भी नहीं लगती और बच्चों के सीने में जकड़न वगैरह जो होती है वो नहीं होती। अजवाइन हो गई जी हमारी, रोस्ट हो गया। सो मैंने इसको जो है ना निकाल लिया और इसमें डालूँगी थोड़ी सी चीनी डालूँगी। चीनी का ये होता है कि बच्चे मीठा हल्का सा जो होता है ना तो फिर खा लेते हैं। चीनी डाली है मैंने और उसके बाद जो है ना आपने इसको अच्छे से ग्राइंड कर लेना है। आपने ग्राइंड करना है, मैं तो बल्कि इस पर पीस रही हूँ। और इसी पीसने की वजह ये है कि इसके अंदर जो थोड़ी थोड़ी चीनी वाइट वाइट नज़र आ रही है ना, बच्चे इसको देख के खा लेते हैं। और इसको रूम में ही रख लें अपने। और जो है ना आप क्या करें, अजवाइन की एक पोटली बना लें, अजवाइन को सेक लें और अजवाइन जब ठंडी हो जाए मलमल का कपड़ा लें और इस तरह की उसको पोटली बना लें। और ये भी आप अपने रूम में रखें। रात को न्यूबॉर्न बेबीज़ के लिए बहुत अच्छा है, आप बच्चों की चेस्ट के पास को रख लें, इससे बच्चों की कंजेशन नहीं होगी। हमेशा बच्चों को इस तरह के रोम्पर्स पहनाएं, फीट वाले, ताकि बच्चों को ठंड ना लगे। ड्राई फ्रूट्स का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा करें। अदरक बहुत अच्छी होती है क्योंकि अदरक की तासीर गर्म होती है, इसलिए अदरक लें। अदरक का एक टुकड़ा लिया और इसको आप छील लें, और छीलने के बाद आपने क्या करना है, इसको अच्छे से पीस लें। पीसने के बाद आप मलमल के कपड़े से इसका पानी निकाल लें। बेसिकली हमें अदरक का पानी चाहिए। सो मैं तो जो है ना इसी तरह हाथों में ग्लव्स पहने और निकाल लिया। कौन मलमल का कपड़ा ढूंढे और फिर वो करे। थोड़ी सी लेज़ी मॉम्स भी होती हैं हमारी तरह की जी। तो क्या करना है जी, आपने इसका पानी निकालना है, अदरक का पानी निकाल लें। आप बेशक इसको जो है ना 1-2 दिन के बाद जो है ना बच्चों को लाजमी पिला दिया करें। ये गज की तासीर थोड़ी गर्म होती है तो बच्चे वार्म अप रहते हैं, और अगर खांसी बच्चों को है तो उसमें तो बल्कि डेली पिलाएं जब तक है खांसी वगैरह। इसमें क्या करना है जी, थोड़ा सा कड़वा होता है, बच्चे अदरक का पानी तो उससे बिल्कुल भी नहीं पी सकते। लहसुन, शहद लिया मैंने थोड़ा सा, शहद कोशिश करें कि प्योर होना चाहिए। ये मैंने नौशहरा से शहद मंगवाया और होप सो प्योर ही हो। कोशिश तो हमारी यही होती है, अब आगे अब पता नहीं होता कि प्योर है भी कि नहीं। बट कुछ जो टिप्स हमारी मॉम्स बताती हैं उनको चेक कर लेना चाहिए शहद के लिए कि ये प्योर है कि नहीं है। इस तरह आपने इसको मिक्स कर लेना, अच्छे से मिक्स करके बच्चों को देना है, क्योंकि कड़वा होता है, बच्चे नहीं लेते। एक बहुत ईजी सी टिप एक और शेयर करी हूँ आपके साथ जी। आपने क्या करना है, स्टोव ऑन करें और इसको हल्का सा हीट अप कर लें। जब आप इसको हीट अप कर लेंगे ना, देखिए ये मेल्ट होके ना थोड़ा सा ज़्यादा हो रहा है, डबल हो रहा है, थोड़ा सा ये लिक्विडिश फॉर्म में आ रहा है, ज़्यादा थिकनेस इसकी कम हो रही है। और ये जी ना बिल्कुल भी ऑरिगेनो तो बिल्कुल भी नहीं है, इसलिए ज़रा मैंने इसको वहाँ पे करके ना ब्लैक पेपर डाल दूँ इसके अंदर। ये है जी ब्लैक पेपर, काली मिर्ची है, मैंने ऑरिगेनो के बॉल में रखी हुई है। ये बच्चों को पिला दो। कहवा बहुत ज़रूरी है बच्चों के लिए, डेली बेस पे कोशिश करें रात को सोने से पहले बच्चों को कहवा बना के पिलाएं। आप चाहें तो अजवाइन का भी कहवा बना के दे सकती हैं, या फिर आप छोटी इलायची, बड़ी इलायची, लौंग वगैरह का भी कहवा बना के दे सकते हैं। यखनी बच्चों को दें, बहुत ज़्यादा दें बच्चे, बल्कि बच्चों को जो है ना यखनी के अंदर अगर आप देसी एग्स भी डाल के दे दें बॉयल करके तो बहुत अच्छे होते हैं। सूप्स बहुत अच्छे होते हैं। हमेशा बच्चों को इस तरह की लेगिंग्स पहनानी चाहिए।
लेगिंग्स का ये फ़ायदा होता है कि बच्चे ना सॉक्स उतार के फेंक देते हैं, तो लेगिंग्स बच्चों ने पहनी होती हैं। लेकिन मैं तो रात में भी बच्चों को यही पहना देती हूँ, रोम्पर्स वगैरह, ताकि बच्चों जो है ना रात को भी अगर ब्लैंकेट उतर जाए तो अनकवर ना हो। और पानी का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा करें। हम क्या करते हैं, बड़े भी और इवन बच्चे भी, हमें लगता है कि हमें प्यास नहीं लगी, इसलिए हम पानी कम पीते हैं, जिसकी वजह से ना डिहाइड्रेशन हो जाती है। पानी लाजमी पिएँ और रात को सोने से पहले बिल्कुल भी मत पिएँ। काइंडली लाइक एंड सब्सक्राइब माई चैनल।